everyone, welcome back to my YouTube channel. Welcome back to one more video on my YouTube channel. My stomach is upset today. I'm not doing really well. Abhi tabiyat bhi theek nahi hai, but I have a really great news for you all. So main aapko video start hone se matlab pehle hi bata deta hu, because you already have seen the title of the video and you all have just got the idea what this video is going about. But let me just tell you that I am traveling. Yes, I'm starting this vlog before, पहले एक दिन पहले ही मैंने start किया, just a day. I have, I think, 24 hours to leave, yeah. Maybe, yes, this time, where am I? I just have 25 to 26 hours to just go out of for a trip. And this trip is very good, very nice. Soak in. This is a type of break from everything for a period of time. I will not tell you how much time I'm gonna spend there, but yes, I'm traveling and Maji aayi hui hai. She was here, matlab yahan par bahut dino se, bahut pehle se hai wo, kai din ho chuke hain, but I'm packing. Yes, let me just show you. Pura ghar waise phaila hua hai. I'm about to open this bed because isme mere bahut sare kapde. I have to get all the bougie clothes out and pack them, pack my whole life for in a suitcase for, you know, just for a small period of time. I have to pack my whole life in this suitcase. Yes, you know, kapda apra sab nikla hai aur ye sab bags wags I'm getting out, dust bags I'm getting out for shoes and all those things. Curate kara tha sab cheezon ko, dala tha wahan pe gaane chal rahe hain. Let me show you cutie. Hello Maji. Hello beta. Pookie Maji. Hello cutie Maji. Khichdi bana rahi hu. Maji bhi aa rahi hai guys, mere liye khichdi. Because as you all know, my stomach is upset. When your stomach is upset, you have to eat what? Khichdi. Which I never love. Yahan pe gaane chal rahe hain. I should stop them. When a copyright claim aa jayega. And I don't want ki mere. Yes. And oh, I have not told you that yahan par ye lag chuki hai, seti lag chuki hai, uske side mein laga diya hai. So it's like this, और जो ये वाला सोफा था वो इधर आ चुका है, एकदम किचन के साइड में बैठ कर बातें कर सकते हैं और सब चीजें. Now I have to pack, yaar. What I am doing? I don't know. I'm just roaming around and I have tons of work to do. Like I have to get a haircut done. I have to do a bit skin care and I want मेरी हेल्थ भी अच्छी हो जाए. So here's my wax, guys. I have to do my wax also. Now I got a point. I have to do wax here. I have to make my beard nice. Or jitne bhi chargers. Aur us samay wo main soch raha hu aaj pack karu kal pack karu, jo major chargers hai na jo nahi karne mujhe charge iske baad, to wo main abhi pack kar lunga. Aur baki jo bache hue chargers hai, I'll keep them maybe in my handbag or something else. Let's see how it goes. Lal, I have everything on my table. Like the whole mess is here. Yahan pe lip balms, eyelens, thoda bahut jewelry. और ये मिनीज हैं परफ्यूम के, जो ट्रैवल फ्रेंडली होते हैं बहुत. आई कीप दीज विद मी. यहाँ पे टिश्यू रखे हैं, सब फैला हुआ है. सीरियसली सब फैला हुआ है. एंड आई डोंट नो व्हाट टू डू. मेरी दवाई भी पड़ी है और नीचे वहाँ पे उसमें मेरी सब एक्सेसरीज हैं, ज्वेलरी है, विच आई एम गोना ऑल्सो पैक धीरे धीरे. कितनी देर से बकर चल रही है. रादर देन डूइंग बकर, लेट्स स्टार्ट विद द पैकिंग. लेट मी जस्ट ओपन द बेड एंड देन आई विल कैच यू. I was actually finding a few clothes here और वो मेरे को मिल गए हैं. I found these clothes. आपने पहले देखे हैं शायद past vlogs में. If you are watching me from starting, if then you have seen this clothes, maybe, I don't know, seen or not. But yeah. So this is a trip जिसके लिए मैंने कोई shopping नहीं किया है. Nothing, not just bought a single socks also, because I have everything. And everything बहुत सारी चीजें हैं. I can curate outfits और बहुत सब कुछ है, बहुत सब कुछ. And currently my phone is on tripod because हाँ तो मैं आपको बता रहा था कि I was making a time lapse, तो ये tripod पे लगा था फोन और ये सब कपड़े वपड़े निकल गए. एंड अगर आप देख रहे हो आपको इतना आइडिया तो लग ही गया होगा इतना सा बोझा देख के, दैट आई एम गोइंग टू प्लेस सम प्लेस जहाँ पर ठंडा है, बहुत ठंड होगी वहाँ पे.
तो गाइस फिलहाल इन मिड ऑफ ऑल दीज सारा जो ये मैंने पूरा फैला दिया है पैकिंग के चक्कर में, आई एम हैविंग खिचड़ी विद दही बिकॉज पेट खराब है तो ऑब्वियसली यही खाना चाहिए. कौन सी दही है ये? प्लेन है, इट्स नॉट फ्लेवर्ड गाइस. आई एम हैविंग दीज टू विद गाने चल रहे हैं यहाँ पे रॉकी और रानी के. आई डोंट नो व्हाई व्हाई आई एम वाइबिंग ऑन दीज सॉन्ग्स. बाकी कपड़े आप देख लो ऐसे फैले हुए हैं चारों तरफ. आई डोंट नो क्या लेके जाऊँ क्या नहीं लेके जाऊँ. आई लिटरली आई एम सीरियसली पैकिंग माई होल लाइफ. आई एम फीलिंग लाइक आई एम पैकिंग माई होल लाइफ इन अ सूटकेस क्योंकि मेरी लाइफ ही फैशन है. सारे कपड़े यार कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ स्टाइल हो ही जा रहा है. गर्मियों में कपड़े लगते बहुत, लॉन्ग कोट, मफलर्स, हुडीज, पजामा, इनरवेयर, बहुत कुछ है, बहुत कुछ. आई कांट टेल यू. लेट मी हैव माय फूड देन आई विल कैच यू. आई हैव पैक्ड दिस बैग एंड इट इज लाइक देखा होगा आपने कितने मुश्किल से पैक हुआ है. और इसमें इतना कपड़े नहीं है, इसमें 3-4 हुडीज और रात के कपड़े ही हैं, थोड़े थोड़े दिन के भी है शायद. और ये ऑल दिस पसारा एंड माई गैजेट्स और स्किन केयर, मेकअप, एक्सेसरीज, एवरीथिंग इज ऑल आउट. आई हैव नॉट इवन टच्ड देम. उनको भी अभी पैक करना है. उफ, आई नीड समथिंग एल्स. फर्स्ट आई नीड अ ब्रेक. आफ्टर दैट आई नीड अ न्यू बैग मे बी और वन मोर बैग. उसमें पैक अगर ये बैग खुला एवरीथिंग विल गेट आउट लाइक बूम. बाकी आई हैव टू फिल एवरीथिंग एल्स. भाई साहब आई कैंट मैनेज दिस कोट यार, ये मैनेजेबल नहीं है. और ये तो फिर भी मैनेज हो जाएगा. ऑल दीज थिंग्स आर नॉट मैनेजेबल, दे आर टू हैवी. कैसे पैक करूँ यार? लेट मी फिगर समथिंग आउट गाइस प्लीज. हे एवरीवन, इट्स नेक्स्ट डे एंड टुडे वी आर लीविंग फॉर, एंड हियर इज मम्मी. हेलो मम्मी. हेलो मम्मी. हेलो मम्मी. आंखें फोड़ दे. ये देखो गाइस काम चल रहा है. माता मम्मी दूध गर्म कर रही है, पनीर की भुजी बना रही है, खाना खाने के लिए भूख लगी है. पापा विल लीव थोड़ा अभी, आई लीव थोड़ी देर बाद एंड ही इज डूइंग पूजा. आई हैव लिटरली पैक्ड देन अगेन रीपैक्ड. लाइक आई हैव टू पैक माई लाइफ ट्वाइस और थ्राइस इन दिस स्पैम ऑफ 12 आवर्स. सिर्फ 12 आवर्स में मैंने अपने बैग को 2-3 बार रीपैक किया है. हाउ डू यू फील नाउ? Just because of your husband. First he said, pack your things in choti bag. Then, nahin, first he said, pack your things. So, maine bade bag mein pack kar liya aapke saamne. Vlog mein bhi hai, pata hai, maine chote bag mein pack kiya, woh nahin paya. I shifted that to bada bag. Let me show you the bag. Shana. Yeah, so I packed those my things in that bag. And after that, papa said, pack in chota bag. So, I have to again repack, get all of my things out of big bag and I have packed those in small bag और सब चीज़ें मैंने reject कर दी. बहुत अच्छी अच्छी. Then again मम्मी आती है इस picture में और मम्मी फिर से अपना वही अजीब और गरीब nature दिखाया. And मम्मी said, बड़े bag में ही pack करो. तो मुझे दोबारा से pack करनी पड़ी और वो भी बड़े bag में. Like literally मैंने 3 packing करी है. इतना तो मैं कभी pack नहीं करता. I'm a very good traveler. अपने चीज़ से मुझे पता है. और गाइस कल बिकॉज ऑफ दिस लेडी, बिकॉज ऑफ दिस वुमेन, आई गॉट लॉट ऑफ चोट्स. यू कैन सी दैट पैर पूरा छिल गया, रगड़ खा गया, हाथ में भी लग गई. पैर मेरा यहाँ पे मोच आ रखी है, देखो सूज भी रहा हुआ. मोच आ गई इस वाले पैर में और पट्टी लगी हुई थी, अभी पट्टी उतारी है बिकॉज आई हैव टू गो टू सैलून फॉर गेटिंग अ नाइस हेयर कट. और उसके बाद भी नो रिग्रेट्स, नो सॉरी. माना शी इज माई मदर बट शी हैज टू अपोलोजाइज ना. इन्होंने कोई अपॉलोजी नहीं दिया मुझको चोट लगाने की. इतनी चोट लग गई मुझे और मेरे यहाँ पे भी दर्द हो रहा है यहाँ पे, क्योंकि गिरा था तो इसी बल गिरा था मैं. यहाँ पे पूरा पेन है. डोंट केयर, कैंसिल कर दे फिर. क्या करेगा जाके, चोट लग गई है. शट अप. इसीलिए कहता हूँ मैं लोगों को शट अप. माजी ऊपर है. लेट मी गो टू द सैलून देन आई विल कैच यू. लाल गाइस आई एम ऑल रेडी ऑल सेट, एकदम फुल तैयार हो चुका हूँ फॉर लीविंग. बट अभी निकलूंगा नहीं, मेरे पास थोड़ा टाइम है. तब तक मैं आपको एक ब्रीफ दे देता हूँ मैं क्या कर रहा हूँ, कैसे जा रहा हूँ और क्या क्या मैंने रखा है. सो आई एम कैरिंग दिस बड़ा वाला बैग. लाइक ये अच्छा खासा बहुत बिग साइज जो सूटकेस होते हैं ना मैक्सिमम वाले, वो है इसमें. आई एम कैरिंग माय लॉन्ग कोट, लाइक माय ट्रेंच कोट और जितने भी मेरे हैवी कपड़े हैं ना वो रखे हैं मैंने, ताकि मुझे सर्दी ना लगे बिल्कुल भी. एंड ऑल्सो आई एम कैरिंग अ लॉट ऑफ स्टफ. लाइक आई वॉज टेलिंग यू कि इसमें है मेरे ट्रेंच कोट, जैकेट, सॉक्स, पैंट, रुमाल और क्या होता है मम्मी,
गाइस मम्मी उठ के आ चुकी है, भूखी मेरी सारी। और हाँ मतलब जितना भी गर्म स्टफ होना चाहिए, वार्मर भी मैंने एक वार्मर रखा है बिकॉज आई डोंट फील लाइक इतनी ज्यादा ठंड होगी, लाइक वार्मर वर्दी ठंड होगी आई एम नॉट फीलिंग लाइक, तो मैंने वो नहीं रखा। एंड इसमें मैंने ऊपर वाला पॉकेट में इन केस यू फाउंड माय बैग, तो आपको यहाँ पे मिलेगा मेरा सारा स्किन केयर जो मेरे को बस में हो सकता है कल निकलते मतलब कल जब उतरूँ मैं मॉर्निंग में तब मैं ये यूज़ भी करूँ फ्रेशन अप होने के लिए थोड़ा सा। देन इसमें क्या है, इसमें भी कुछ सामान है, इसमें भी है आई हैव पुट माय सेल्फी स्टिक इनसाइड, मेकअप ज्वेलरी कपड़े सब है इसमें, इस बोझा में सब है। इसमें मेरा चश्मा, मेरे एयरपॉड्स, एयरपॉड्स तो भारी पड़े हैं, मोबाइल, और मम्मी पैसे देगी वो पैसे और बाकी जो छोटा मोटा सामान है ना जो हमें बस में इंस्ट्रक्शन मिले हैं कि केबिन में लाइक केबिन बैग लेके आना है, तो केबिन बैग तो मेरे पास एज इन है नहीं क्योंकि केबिन बैग बड़ा होता है, मैंने इसी में रख लिया सारा। और जैकेट आई एम ऑलरेडी वेयरिंग, बाकी ठंड लगी तो इसमें मेरा मफलर भी रखा है, इसमें सबसे ऊपर आई विल गेट माय मफलर आउट, देखूंगा वो तो वहां जाके क्या होगा। और मम्मी हाउ आर यू फीलिंग, आपको अकेला छोड़ के आई एम गोइंग, मैं भी गोल हो जाऊंगी कल। कहां? नन्नी के घर। यस, नन्नी के घर। यस, मम्मी कल चली जाएगी नानी जी के घर, वहीं से ही मम्मी जॉब पे जाएंगी इतने दिन। एंड हाँ मैं अपने साथ अपनी पीपी भी लेके जा रहा हूँ, मेरी बुआ इसको पीपी बोलती है तो मेरी भी, मैं भी पीपी बोलूंगा इसको, आई एम गेटिंग माई पीपी विद मी। बाय बाय पुकी, आई एंजॉय मम्मा, आई एंजॉय। खाना बनाना पहले? क्या खाना? खाना ले गई? नो। खाना ले गई? बस में खाना? नो नो नो। अरे मैं खा ली बेटे, भूख लगेगी मानते बात। कैरी कैसे करूंगा? इसी में रख ले ऊपर, ये तो चला जाएगा। उसमें रख लिया, उसमें जगह नहीं है, कर दूंगी एक लंच छोटा सा। नो पुकी, आई डोंट वांट टू कैरी एनी फूड, आई विल कैरी थोड़ा सा चॉकलेट वॉकलेट छोटी मोटी चीजें, आई विल कैरी, आई विल टेक फ्रॉम प्रा सुपर मार्केट। बेटे वो कर लियो, भूख लगेगी? नहीं लगेगी बाबू, मानते हैं बेटे, देखते हैं, देखते हैं गाइस क्या रखना है, क्या लेके जाना है। रोटी रख दूंगी? नो रोटी, रोटी नहीं खाऊंगा बस में, मेरे से नहीं खाई जाती। सही रहेगा, नो रोटी खराब है बेटा। हाँ सबको नहीं बताना मेरा पेट खराब है, so that it won't come like fell apart, and this is what I'm looking like. Finally, I'm wearing my Crocs to be comfortable. It's a perfect frame, guys. Very good, good, lal lal bag. Oh my god, this is so huge. This is hard to carry, guys. Don't carry itna bada bag. No. My tip, if you are a solo traveler, don't carry this type of bada bag. Carry a choto suitcase and pick it up. I'll see you once I reach the Kashmir Gate, our destination. I'll see you there. Okay, bye bye. For having something in dinner, I'm getting a subway from some of the gate. It's an outlet at Kashmir Gate. I'm getting my first thing, which is subway for my dinner today. I'll do it with bus maybe, and my bus is about to reach, so I'm just going to take away this and then reach the location. Let me just take my order, then I'll pass. You're out. I'm in the bus, and here's the bus. It's nice. I have took my dinner at subway and my drink. Let me have this, then I'll catch you. So, filhal we took a break at where I don't know. It's somewhere near Sukhans, Star On. Yahan par khane ka hai, washrooms and many more things. So I have got a Snickers and some fruitcake for myself. I don't want to have something bahar se like paratha and all because wo tabiyat kharab kar dega 101%. Yahan pe koi coffee mujhe nahi mili achhi, like Starbucks nahi tha ya koi aur bhi brand nahi thi, aur open coffee bhi achhi nahi lag rahi thi mujhe, to I have not got any coffee lassi kind of thing because raat ko no bahut pareshani ho jayegi mujhe.
सो अभी यहाँ पे ब्रेक लिया एंड इट्स नाइस, सब लोग वहाँ चले गए हैं, मैं बस में ही बैठ गया वापस आके, अकेला क्या ही करता हूँ। तो आई एम फीलिंग लाइक नाइस, मज़ा आ रहा है, हैप्पी ट्रिप। Very cold outside, guys. I'm sitting like this, पैर फैला के अपने दूसरी वाली सीट में भी, and here's my sneakers and वो क्या कहते हैं cake. I'll watch Yajmani Hadwani and have my cake and sneakers. Let's see how it goes. If it took another break, I'll catch you there. But for now, let me take rest. Finally, I'm out of bus and it's freezing. You can see that. It's freezing. मुझे बहुत तेज़ ठंड लग रही है, बहुत तेज़। आई एम गेटिंग माई लॉन्ग कोट आउट, लाइक ट्रेंच कोट बैग में से, रोड में ही। इट्स सो कोल्ड, यू कैन सी दैट। आई कॉल आई कैच यू, आई कैन होल्ड द कैमरा फॉर अ लॉन्ग टाइम। द व्यू इज़ नाइस, इट्स लुकिंग नाइस, बट आई कैंट होल्ड द कैमरा अप टू मच यार, इट्स फ्रीजिंग। सो गाइस, फिलहाल हियर आई एम एट द प्लेस एंड इट्स फ्रीजिंग, इट्स लिटरली फ्रीजिंग। बस बर्फ ना पड़ी है अभी तक, मतलब बर्फ पड़ने की कमी है। द प्लेस वेयर आई एम स्टेइंग इज लाइक अ डॉल हाउस, अ प्रॉपर डॉल हाउस गाइज, एंड यू कैन एक्चुअली सी माई चीक्स, माई नोज, ये ना सुन है बिल्कुल, तो पूरा नेचुरल ऐसे ब्लश आ गया। इट्स लाइक अ डॉल हाउस इज आई एम स्टेइंग इन। आई शो यू द फर्स्ट आई शो यू माई रूम, बाथरूम, द व्यू आई एम गेटिंग गैलरी, and then I'll show you the whole house. Actually it's a full house and it's ours only. मैं आपको देखूँ, ऐसे ऐसे gates हैं यहाँ पे, cute, इसमें ऐसे रूज डी लगा हुआ है, and you can actually see the windows, the aesthetic, the like whole aesthetics जब एकदम ऐसे एक साथ bind कर रहे हैं ना, they are giving the doll house vibes guys. Let me show you the room, I'm so excited.